नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल आयुर्वेदा फॉर लाइफ में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वायरल फीवर के बारे में। वायरल फीवर के क्या क्या लक्षण और कारण होते हैं और कैसे हम आयुर्वेद के द्वारा इससे निजात पा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करने के बाद बराबर में बेल के आइकन पर क्लिक ज़रूर करें, जिससे हमारी अगली आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। हर बदलते मौसम के साथ हमारे शरीर के रोग प्रतिरोधक क्षमता में भी उतार चढ़ाव होता रहता है, जिसके कारण बुखार, खांसी जैसे रोग हमारे शरीर को जकड़ने लगते हैं। बदलते मौसम के साथ सबसे अधिक वायरल फीवर होने की संभावना होती है। इस प्रकार के बुखार होने पर कई तरह के लक्षण लोगों के शरीर में देखे जा सकते हैं। तो आइए क्या है इनके लक्षण जानते हैं। शरीर में थकान महसूस होना, शरीर का तापमान अचानक बढ़ जाना, शरीर की मांसपेशियों में और हड्डियों के जोड़ों पर दर्द महसूस होना, सर में दर्द होना या जीभ का स्वाद चले जाना। वायरल फीवर के लिए कुछ तत्व जिम्मेदार होते हैं, जैसे मौसम में परिवर्तन होना, ज़्यादा काम करने से थकान होना, अपनी क्षमता से अधिक काम करना, रात में कम नींद लेना या शरीर को अगर प्रॉपर रेस्ट ना मिले तो भी बुखार हो जाता है। तो आइए जानते हैं क्या है वायरल फीवर से बचने के कुछ घरेलू उपचार। पहला उपचार, तुलसी। तुलसी के पत्तों में एंटीसेप्टिक इंग्रेडिएंट्स पाया जाता है। इससे वायरस जैसी हानिकारक जीवों के आक्रमण से होने वाले रोगों से लड़ने में मदद मिलती है। 4 से 5 तुलसी के पत्ते तोड़ लें और फिर उसे चाय के साथ उबाल लें। दिन भर में कम से कम 3 से 4 बार उस चाय को ज़रूर पिएं। दूसरा उपचार, सरसों तेल और लहसुन। वायरल फीवर होने पर शरीर के अंगों में कमजोरी आने लगती है, उनमें ऐंठन होने लगती है। इन सब से बचने के लिए लहसुन वाले सरसों के तेल से हाथ पैरों के तलवों को मसाज करना चाहिए। तीसरा उपचार, पानी। हमारे शरीर का 90% भाग जल से बना हुआ है। बुखार होने पर हमारे शरीर में पानी की कमी होने लगती है, इसलिए ये ध्यान रखें कि शरीर में पानी की कमी ना होने पाए, इसलिए अधिक से अधिक पानी पिएं। बुखार होने पर पानी हमेशा उबाल कर ही पिएं और दिन भर में कम से कम 3 लीटर पानी ज़रूर पिएं। चौथा उपचार, शहद और लौंग। शहद कई रोगों के इलाज के लिए रामबाण की तरह उपयोग किया जाता है। शहद में लौंग के पाउडर को मिलाकर लेने से बुखार को कम करने में मदद मिलती है। 2 से 4 दाना लौंग को पीसकर पाउडर तैयार कर लें। 1 चम्मच शहद लें और उसमें लौंग के पाउडर को मिलाकर दिन में 3 बार लें। पांचवा उपचार, अदरक वाली चाय। अदरक वाली चाय पीने से गले में होने वाले दर्द से भी राहत मिलती है और बुखार से भी राहत मिलती है। इसके इस्तेमाल से मुंह का स्वाद भी वापस आने लगता है। दिन में कम से कम 3 बार अदरक वाली चाय ज़रूर पिए। आइए दोस्तों जानते हैं कि हमें बुखार के टाइम पर क्या क्या चीज़ें नहीं खानी चाहिए। ठंडे पानी को पीने से बचें। ठंडा पानी बिल्कुल ना पिएं और कोई भी ठंडी चीज़ खाने या पीने जैसे आइसक्रीम और कोल्ड ड्रिंक से भी परहेज़ करें। दही का सेवन बिल्कुल ना करें। खाली बदन या नंगे पैर बाहर ना निकलें। कुछ फलों जैसे केला भी नुकसान देता है, तो इसके सेवन से भी बचें। और अगर आप अंडा खाते हैं तो सिर्फ उबला हुआ ही अंडा खाएं। तो दोस्तों, ये थे कुछ आसान से उपचार जिनसे आप वायरल फीवर की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।